वालेकुम आप देख रहे हैं पाक एक्सक्लूसिव टीवी वी की तबाह जारी हैं पूरे मुल्क में सैलाब हर तरफ फैल चुका है गांव के गांव शहर के शहर पानी की नज़र हो गए हैं इसी तरह पाकिस्तान रेलवे का निज़ाम भी सलाम की नज़र हो गया है आज दोपहर को जब हम कैट स्टेशन गए तो रेलवे हकाम ने बताया कि चार पाँच ट्रेनों के अलावा तमाम ट्रेनें मअल कर दी गई हैं क्योंकि पंजाब से जो ट्रेनें आती हैं वो नहीं आ सकें उसकी वजह से ट्रेनों की शॉर्टेज है दूसरा सलाद बहुत फैल गया है रेलवे ट्रैक पर जगह जगह पानी है जिसकी वजह से ट्रेन का गुजरना बहुत मुश्किल हो गया तो इस वजह से ट्रेन सर्विस को मदद किया गया और ज़रूरी ट्रेन सर्विस के अलावा तमाम बाकी ट्रेनें बंद कर दी गई हैं लेकिन अभी की ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि मुख्तलिफ़ जगह पर मुल्क में जो पानी ट्रैक पर आ गया था वो इस क़दर ज़्यादा हो गया कि उसमें ट्रेन गुजरना मुश्किल हो गया तो हेड ऑफ़िस लाहौर मतलब रेलवे से तमाम ट्रेन सर्विस को फ़िलहाल कराची के लिए और कोटा के लिए मतल कर दिया गया है और इस वक्त यानी कि कोई भी ट्रेन सर्विस अगले पाँच दिन तक आपको दस्याब आप नहीं होगी यानी कि कराची से लाहौर लाहौर से कराची या कोटा जाने के लिए तमाम ट्रेनें मअल हो गई हैं आज जब हम कैंट स्टेशन गए तो सिर्फ वो ट्रेनें जो नज़दीकी यानी कि मीरपुर से जो आ रही हैं या हैदराबाद से आ रही हैं वो तो इक्का दुक्का ट्रेन जो है वो नजर आई वरना जहाँ वो कैंट स्टेशन जहाँ पाँव रखने की जगह नहीं होती आज हु का आलम था आप देख सकते हैं कि इक्का दुक्का मुसाफिर जो है इधर से उधर आ रहा है उनका सामान जा रहा है बाकी जो है वही लोग हैं यानी कि पोलियो टीम्स इस वक्त आपको नजर आएंगी वो कैंट स्टेशन में बैठी हुई हैं इसलिए उनकी ड्यूटी है पाँच दिन के लिए लेकिन मुसाफर ना होने के बराबर है और रेलवे हकाम पूरा टिकट जो है रिफ़ंड कर रहे हैं या जो है अगर कोई दूसरी ट्रेन में जाना चाहता है जहाँ तक ट्रेन जा रही है तो उसको जो है उस ट्रेन पर शिफ्ट किया जा रहा है लेकिन पूरे पाकिस्तान में सैलाब की जो तबाह है उसकी वजह से रेलवे भी तकरीबा इस वक्त ख़त्म हो चुकी है रेलवे का निज़ाम बंद हो चुका है और तमाम ट्रेन सर्विस मतल हैं वो अफराद जिनका रोज़गार ही रेल से है वो बहुत परेशान है जैसे इस लाभगान की मदद है इसी तरह इन लोगों की भी इसमें मदद की ज़रूरत है आप देख सकते हैं जो मुसाफिर बैठे हुए हैं वो बहुत परेशान है क्योंकि किसी मजबूरी से आए थे और अब वो देख रहे हैं कि उनको कोई भी सर्विस जो है दस्याब नहीं है और ना ही वो आगे कहीं सफ़र कर सकते हैं आप देख रहे हैं पाक एक्सक्लूसिव टी वी और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें ये मनाजर आप देख रहे हैं कैंट स्टेशन के आप देख सकते हैं किस कदर सन्नाटा है और किस कदर ऐसा लग रहा है कि जैसे ये यहाँ पर कभी ट्रेन सर्विस चलती ही नहीं थी मुख्तलफ जो कुल्ली हैं उनसे जब बात हुई तो उनका यही कहना था कि जी हमारा तो रोज़गार डेली बेजिज पर होता है हमारा घर जो है वो मुसाफरों से चलता है अगर मुसाफर नहीं आएंगे तो हमारा घर कैसे चलेगा इसी तरह जो टैक्सी वाले हैं रिक्शे वाले हैं और मुख्तलिफ जो बाहर स्टॉल्स वाले हैं जिनका दारोमदार ही इन मुसाफरों पर है तो वो भी बहुत परेशान है क्योंकि वो कह रहे हैं कि जब मुसाफर ही नहीं आए तो हम लोगों को रोज़गार कैसे मिलेगा हकूमत जहाँ तक हो सकता है कोशिश कर रही है ऐलान भी कर रही है लेकिन असल ज़रूरत ये है कि हमें सबको इन लोगों के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए सलब, सलाब जदगान जो कल तक घरों के मालिक थे आज दरबदर हैं इसी तरह वो लोग जिनका रोज़गार ट्रेन से है या डेली वेजिज वाले हैं वो भी बहुत परेशान हैं यह आप ट्रेन देख सकते हैं ये जो है वो मीरपुर से आई थी उसके मुसाफिर हैं कुछ जो आ रहे हैं और ना होने के बराबर है बहुत कम है लेकिन ये है कि फिर भी आप देख सकते हैं ये वो जो गाड़ियों का माल गाड़ियों का सामान है वो सिर्फ लोड रहा है बाकी जो है कैंट स्टेशन पर सन्नाटा है इस वक्त हम सबको कौमीतों से हट कर एक कौम बनकर पाकिस्तानी बनकर तमाम लोगों के लिए मदद करनी चाहिए और आगे आना चाहिए जो अदारे और जो अफराद पर आप इतम रखते हैं उन पर इतम करते हैं उनके ज़रिए जदगान की मदद करें और हर उस पाकिस्तानी की मदद करें जिसको आप समझते हैं कि वो ज़रूरतमंद है इस वक्त उसको ज़रूरत है क्योंकि बहुत से लोगों को आप बहुत समझ रहे होते हैं कि ये बिल्कुल ठीक है इसके पास पैसे हैं सब कुछ है लेकिन अंदर से वो खाली हो चुका होता है इस महंगाई के दौर में आप हर उस शख्स की मदद करें जिसको आप जानते हैं कि वो ज़रूरतमंद है और आपका जानने वाला है सबसे पहले अपनी फैमिली में अपने घर में अपने रिश्तेदारों में उसकी मदद करें उसके बाद जो है बाकी अफराद की मदद करें सैलाब जदगान की ज़रूर मदद करें क्योंकि यह हमारा फ़र्ज़ है और यह हम सब की ज़िम्मेदारी है आप देख रहे हैं पाक एक्सक्लूसिव टी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें कोशिश करूँगा नेक्स्ट टाइम इससे बेहतर वीडियो बनाऊँ आपके लिए ताकि आपको अच्छा लगे और कोशिश किया करें कि पूरी वीडियो देखें आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़